गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेट्रो सिटी चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ। वीडियो के अंत में आपको बहुत कुछ बताया जा रहा है। प्लीज़ वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। मुकेश को बोला था कंप्रेसर खड़ा है। अरे क्या नाम है तेरा मिस्त्री? हैं? धर्मेंद्र।